नमस्कार आज मुद्दा को स्वागत करुच्ची मु नलिनी आज मुद्दारे आम एमती एक प्रसंग नहीं जहाँ एक संवेदनशील प्रसंग ए संवेदनशील प्रसंग या रोचे जहाँ को नहीं केंद्र एवं राज्य भितर वर्तमान समय सतर्कता अवलंबन बा मार्गदर्शिका जारी करा जाउछि। से गुरुत्वपूर्ण प्रसंगटी होछि कफ सिरप जितेबाला मध्यप्रदेश एवं राजस्थान रे विषाक्त कफ सिरप पीवा कारण शिशु मानकर 11 शिशुंकर मृत्यु होबार खबर सामना को आसिबा परे ए दिगरे केंद्र सरकार तत्परता प्रकाश करिसेंती एवं समस्त राज्य को मार्गदर्शिका जारी करा जायछि जे 5 वर्षरु अंततः कम शिशु को कौनसी प्रकार कफ सिरप दिया उचित नुहे एवं दबा कथा भी नुहे। किंतु सबुठु गुरुत्वपूर्ण कथा होछि पाखापाखि 130 बोतल बरगड़ जिला को आसीछि जहां राज्य पाई सतर्क सूचना जणाउछि। किंतु वर्तमान समय ए कफ सिरप को जबत करा जाय सारिछि एवं ताकू एक्सपेरिमेंट करिबा पाई मध्ये लैब को पठाई दिजिछि। किंतु एहा को नै अभिभावक ठारू आरंभ करी डॉक्टर मनरे अनेक संचय सृष्टि होछि। आमे ए संचय दूर करिबा पई चेष्टा करिबा जे वर्तमान समय जेहेतु राज्य एवं घरे घरे शिशु मानको ठंडा ज्वर कासरे से आक्रांत होछंती एभली एक समय कफ सिरप देबा जरूरी कि नुहे एवं जदि नुहे ताले एहा पई कोन विकल्प रहिछि एहा को नै आजिर मुद्दा शिशुंक पई कफ सिरप कटकणा। मध्यप्रदेश कफ सिरप घटना परे एक्शन मोड रे वर्तमान समय केंद्र सरकार एवं राज्य सरकार कांजीपुरम रु ओडिशा सह 4 राज्य को एक कफ सिरप आसीतिला। बरगड़ जिला को 130 टी कफ सिरप आसीतिला ताको ड्रग्स कंट्रोल विभाग तरफ जबत करा जायछि एवं लैब को पठा जायछि। तबे राज्यवासी भयभीत न हुंतु बोली भेषज नियंत्रक कहिसंती। मध्यप्रदेश घटना परे केंद्र सरकार पक्षरु सतर्कता अवलंबन करा जायछि एवं एडवाइजरी जारी करा जायछि। सबुठु बड़ कथा होछि कफ सिरप जबत परे समस्त ड्रगिस्ट केमिस्ट एसोसिएशन एवं रिटेलर को चेतावनी सहित सर्कुलर जारी करा जायछि। ए प्रसंग रे अधिक आलोचना करबा पई मो सहित अतिथि सामिल हो सारिछंती। प्रथमे तांक सहित परिचय कर देबा पई चाहबी। मो सहित अछंती बनानी पाणिग्राही अभिभावक रहिछंती एवं मो सहित रहिछंती डॉक्टर प्रदीप कुमार दे शिशुरोग विशेषज्ञ सम अल्टीमेट रु मो सहित जोड़ी होछंती। डॉक्टर दे आपनक पाखकु जिबा पई चाहबी एवं आलोचना आपनक ठारो आरंभ करबा पई चाहबी। वर्तमान समय कफ सिरप को नै राज्य ठू आरंभ करी केंद्र पर्यंत समस्ते सतर्क रहिछंती। किंतु मोर गुरुत्वपूर्ण प्रश्न एया रहिबो जे विगत समय जदि आमे पिलांकु कफ सिरप दउथुलु किंतु एबे कफ सिरप रे एमिति कोन रहिला जेउथि पई 11 शिशुंकर जीवन चली गला। प्रथमे से विषय रे जानिबो। एक्चुअली कफ सिरप कौन ये ठंडा मेडिसिन टा ओके जो क्लोरफेनामिन मेलेट और फिनाइलेफ्रिन अच्छे ये एमती भी डिसेम्बर 2023 रे बैन कराइला प्रथमे कहीं ना जब फिनाइलेफ्रिन टा बीपी बढ़े दिए छुआंकर तो तार किसी साइड इफेक्ट्स अच्छे तो जो बैन भी कराइला एमती कॉम्बिनेशन गुड़ा गुड़ाए खंडे मझे मझे बैन कराऊँगी पैरासिटामोल निमेसोलाइड हो केमती तो जेहेतु साइड इफेक्ट्स अच्छे ताको बैन कराई। किंतु ये जो डेथ गुड़ाक है जहाँ जना पड़ी एक्चुअली डाइथिलिन ग्लाइकल जोटा अच्छी इथिलिन ग्लाइकल हो कि तार तार भाई बंधु कुटुंब कह तो युवा एक्चुअली किडनी फेलियर कराए तो मेटाबॉलिक एसिडोसिस करे कि किडनी फेलियर कराए तो मोस्ट प्रोबेबली सेटा हूँ कारण। किंतु एमती भी 4 वर्ष बयस तले प्रथमे बैन कराइला डिसेम्बर 23 रे आबे पुणी थे बैन लागू होती तो जदि ठंडा धरुची कि किसी होटा मेडिसिन आमर मोस्ट हूँ नाक बंद हुए आ ठंडाटा हूँ वायरल मोस्टली वायरल इन्फेक्शन गुड़ाक जमी राइनो वायरस अच्छी एबे बहुत ठंडा खास हो इन्फ्लुएंजा पारा इन्फ्लुएंजा मेटानिमो वायरस एमती केते वायरस किंतु ये वायरल इन्फेक्शन गुड़ाक धीरे धीरे आपे भल हो जाए। तो आमको दरकार कौन कि जदि नाक बंद होची आमे खाली सैलाइन ड्रॉप पकाया दरकार नाकरे आ अति बेसी हाइड्रोक्सीजन कि एमती जो जिनस जार किसी साइड इफेक्ट्स विशेष ना ताको दे हबो। ओके डॉक्टर दे एटी आउ गोटे कथा डाइथिलिन ग्लाइकल एवं आपण कहले एथिलिन ग्लाइकल जहाँ वर्तमान समय कह जाउछि हुए तो अधिक रही किंतु जेतेबेले गोटे जिनस को बैन करा जाउछि एवं खास करी जेतेबेले पिलांको पई कोनोसी भी मेडिसिन तयारी करा जाय ताको स्वतंत्र भाव में परीक्षा निरीक्षा करा जाय पूरा बाजार को छड़ा जाय आपण को लागुछि प्रकृत रे कोठी लाकुना रही जाइछि ना व्यवसायीकरण पई एभली किछि मेडिसिन सामना को आसुछि जेउथि पई आज विपद भितरे पिला माने अछंती।
प्रथम हूँ जो गुड़ाक आडिशनाल जिनस गुड़ा जोड़ा मिसा हो माने ताको जमते बहुत दिन पर्यंत रही मेडिसिन गुड़ाक ठीक रहिबो किंतु प्रथमे आमर जो मेडिसिन गुड़ा बैन करा होची तो से गुड़ाक कॉम्बिनेशन गुड़ाक बना होची काहेकि सेटा होची प्रथम क्वेश्चन ओके तो प्रथम आग बिक्री हम तापर पर बैन कराब तो से जिनस भी नहवा दरकार एमती बहुत कॉम्बिनेशंस अच्छी जमी थंडा मेडिसिन सब माने लिवोसिट्रिजिन सहित मंटलिका स्टार्ट करदे विलास्ट्रिन सहित मंटलिका स्टार्ट करदे तो युवा सब इरेशनल कॉम्बिनेशन बहुत इरेशनल कॉम्बिनेशंस आमर अच्छे एक्चुअली तो से मझे मझे बैन करा होची तो से गुड़ाक प्रथम कथा अप्रूवाल भी दबा कथा नुह जड़े मेडिसिन लिखा चाहिए अलग अलग करके भी लिखिपार जोटा दरकार जोटा जिते दिन दरकार मंटलिकास जमती आगुरी प्रबल भाव में लिखुले मस मस धरिकी पिलाने खाऊले किंतु जेहेतु साइकोलॉजिकल साइड इफेक्ट्स अच्छी बोली कि एबे ताकू धीरे धीरे समस्ते मना कर कॉम्बिनेशन भी दबा कथा नुह तो ये जिनस गुड़ाक प्रथम बनवा कथा नुह तो अप्रूवाल पूर्वर ताकू देखा दरकार जे कॉम्बिनेशनटा ठीक अच्छी कि नहीं। ओके डॉक्टर दे मु आपण पाखु फेरुछि विभिन्न दिग को नहीं आमे आलोचना करिबा वर्तमान समय जेहेतु अनेक पिला ठंडा ज्वर रे आक्रांत होउछंती जदि कफ सिरप देबा नाही ताले कोन करिबा उचित एवं सबुठ गुरुत्वपूर्ण कथा होउछि जदि गोटे जिनिस को बा गोटे मेडिसिन को बैन करा जाउछि ताहाले ताहा बाजार रे सहज रे किभଳି भाबरे उपलब्ध होउछि एटी प्रकृत रे कोन इश्यू रहिला डॉक्टर माने ए विषय रे सचेतन हेई पारिले नाही ना जानि पारिले नाही काहे कि घटना घटला से बाबद मध्ये आपनकर मतामत जानि किंतु बनानी मैडम बनानी पाणिग्राही अभिभावक आम सहित सामिल होती बनानी मैडम आपण को आलोचना को स्वागत करुच्ची ये खबर सामना को आसवा पर प्रथम रिएक्शन आपणकर जानापी चाहिए कौन मन को आसीला जड़े अभिभावक हिसाब से जड़े माँ हिसाब से जिते गोटे कप सिरप पीवा कारण 11 शिशुंर जीवन चली जाऊँ। समस्त को नमस्कार मु भी दुईटा छुआ माँ जिते मुझे शुणिली जे 11 जन पिला ओनली बिकज ऑफ कफ सिरप से चली जाइए इट इज एटा बहुत दुखदायक गोटे घटना आईटा भी मुझे भाभी पारुची गोटे माँ उपर कौन बीतुव कहीं हार्डली बहुत ही छोट छोट कँला शिशु मैंने से माने तो यहाँ कम्प्लीटली मुझे कहि जो डाक्तर मैंने प्रेस्क्रिप्शन लिखुंट कौटी ना कौटी से बाध्य भी होती से कंपनी मेडिसिन को प्रमोट करने को लेकिन ना बिजनेस को बढ़ाया को लेकिन एटलिस्ट से जदि से जिनसटा को ध्यान दियंते ताले मते लगुनि जे ए शिशु माने भी आज का डेट्रे बंची थांते किंतु कौटी ना कौटी कहार ना कहार लैकिंग रही कहार बेसी लैकिंग देखुंट कारण डॉक्टर दे कहया कथा जे किछि जिनिस को बैन करा जाए जे ये पिला मानक शरीर को गले क्षति सृष्टि करिवो बा कोनोसी मनुष्य शरीर को गले क्षति सृष्टि करिवो सेति पई इनिशियल स्टेज रे बंद करा जाए किंतु वर्तमान समय आमे आग बिक्री करूछि किछि अघटन घटिले बैन करूछि से दिगरे आपन को लागुछि जे डॉक्टर को एटी भूल रही गला ना व्यवसायी क्षेत्र रे भूल रही गला केउटी भूल रहिला जा फल रे एम्ति घटना घटला मते तो कंप्लीटली लागुछि जे जोटी मेडिसिन तयारी होची मैन्युफैक्चरिंग यूनिट जोटी अछि मेडिसिन रो सेठी जो सॉल्वेंट गुडा मिसा होची और प्रिजर्वेटिव गुडा जो तयारी करा होची ताको बहुत दिन जाय रखिबा पई सेठी ही लैकिंग हेची नॉट फॉर द डॉक्टर्स डॉक्टर मानन को दिया होची जे एटा हमर कफ सिरप आपण एटा लिखंतु आ ए कॉम्बिनेशन अछि बट सेठी जो इक्वल मिसा होची सेटा तो हमर देखिबे नॉर्मल जो हम घरे पेंट करंती सेहितरे सेटा मिसा जाय सेटा आजिकली कफ सिरप रे मिसा जाउची जोटा कि कंप्लीटली सेटा कोटे छोट पिला को देले पिला तो पिला माने छोट पिला तो बहुत से माने जस्ट तंकर हार्ट किडनी जस्ट एबे रिसेंटली डेवलप होतबो बट जो माने ऑलरेडी 5 इयर्स एबव से माने भी से चली जिवे जदी से माने लॉन्ग टर्म जाय सेटा जदी से माने कंज्यूम करिवे। ओके मु फेरुची आपण पाखु डॉक्टर दे वर्तमान आपण जने अभिभावक को शुणिले एठी मैन्युफैक्चरिंग रो कथा सामना को आसुची जेउटी तयारी करा जाउची जदी सेठी सतर्कतामूलक अवलंबन करा जानता हुए तो ए घटना घटी न थांता बोली आपण मध्य से भाबुछंती कि हाँ जो जिनस गुड़ाक एडमिक्सचर मु कहब एगुड़ाक तो इथिलीन ग्लाइकल हेका कहीं मिसा है से हाँ तापर कॉम्बिनेशन तो एमती भी आगु भी बैन कराई जमती फिनाइलेफ्रिन और क्लोरफेनामिन तो 4 वर्ष बयस तले डिसेम्बर 2023 रे भी बैन कराई सबू प्राय न्यूज़ पेपर न्यूज़ पेपर भी बाहर सब किसी तो सेठी देखा दरकार ता आगु भी आउर किसी मेडिसिन भी बैन कराई जोड़ाक आमर क्यूटी प्रोलंगेशन करके सडन हार्ट ब्लॉक कर दे पारे
तो जार थिबो जमती जन्मगत आमर किसी प्रोब्लेम्स थाए जो कार्डियक कंडक्शन डिस्टर्बेंसेस थाए क्यूटी प्रोलंगेशन रो चांसेस थाए तो से मेडिसिन गुड़ाक डेफिनेटली क्षतिकारक आ सडनली छुआटी खेलुथिबो भी टली पड़ो तो सेटा भी हो पारे तो हमको देखा दरकार जे कोठी को मेडिसिन आम दे पारिबा तो जमती कहूली जो गुड़ाक पर बैन करा होची प्रथम से कॉम्बिनेशन आसुची कहीं मार्केट को ओके डॉक्टर डे आउ गोटे कथा जानिबा पई चाहबो आपण जेमती कहिले जे बैन हेबा सत्वे मिलिबा ये गोटे बड़ कथा एवं ए दिगरे सतर्कता अवलंबन करबा उचित किंतु प्रत्येक अभिभावक माने शिक्षित नुहंती बा बहुत पाठ पढ़ी नथांती अनेक आंसर देखा मिले एवं जितेबाला डॉक्टर टिके प्रेस्क्राइब कर दौरान जे एई मेडिसिन टे नेले आपन छुआ सुस्थ हो कारण आपन छुआ को ठंडा अच्छी ज्वर अच्छी सबू बापा माँ जाकि गूगल रे चेक करती जे एथिरे कौन कौन मिसुची कौन कौन केते परिमाण अच्छी बा रही तो से भली बापा माँ वर्तमान समय जदि शिशु को ठंडा होची ज्वर होची काश होची कौन करबा उचित सेटा तो सत कथा डाक्तर पाक जबार अच्छे आ डाक्तर ही लिखे जो मेडिसिन गुड़ाक दबार अच्छे तो कॉम्बिनेशन मेडिसिन गुड़ाक प्रथम कथा देखिकी पूरा जिते बहुत थर बैन है पुणी थे मार्केट को आसुचे तो कौ बयस कौन दबा दरकार से जाना दरकार आउ जमी कफ सिरप कथा यहाँ एक्चुअली ठंडा मेडिसिन दुईटा जाक तो क्लोरफेनामिन मेलेटा हूँ जस्ट गोटे एंटीहिस्टामिनिक फिनाइलेफ्रिनटा डिकंजेस्टेंट तो दुईटा कंबाइन भी करिया दरकार पड़ेनी तो यहाँ जमती कहले तो सेमती यहाँ हूँ ठंडा मेडिसिन एक्चुअली खास मेडिसिन बोली कहया कथा नुह कफ मेडिसिन बोली कहया कथा नुह जस्ट खाली सिक्रेशंस कमेब आउ काश जोड़ाक बहुत मेडिसिन भी अच्छे डेक्स्ट्रोमेथर्फान हेका जोड़ा कफ सप्रेशंट्स इवन सेगुड़ा भी आम पीडियाट्रिक्स छुआ को दौना कफ सप्रेशन बहुत बेसी इंपोर्टेंस न था तो सीटी आम ब्रोंकोडाइलेटर्स दो तो एवं ब्रोंकोडाइलेटर्स भी आगुरी आम सिरप आकार दौलू जोटा एवं आम कहूँ जे इनहेलर किंबा नेबुलेशन भी देले भी ताकू भी कहुचे ऑक्सीजन सहित दबा दरकार कहीं गोटे वेंटिलेशन परफ्यूजन मिसमैच हुए माने ऑक्सीजन लेवल्स भी टे खसी जापे खाली जदि होम नेबुलेशन करुचे तो ये डाक्तर मैंने भी से भी लिखुंट विथ ऑक्सीजन तो सेमती तो एमडीआई माने हमारे इनहेलर्स अच्छी तो इनहेलर्स का यूज करा तो मेडिसिन जमी कफ सिरप गुड़ाक कफ सिरप माने मोस्टली ब्रोंकोडाइलेटर्स आम दो पीडियाट्रिक्स एज रे तो जो खाली ब्रोंकोडाइलेशन ही दरकार आपाई भी सिरप लिखिले भी सिरप रे टिके डोज बेसी जाए जोटा कि आमर सर्कुलेट कर सर्कुलेट कलापर तार साइड इफेक्ट्स माने छाती धड़ धड़ हम हाथ थरवा से सब साइड इफेक्ट्स हुए तो से सब इनहेलर आकार दौचे तो युवा हूँ एक्चुअली कफ सिरप तो ये जो जिनसटी आगु भी बैन कराई आउ बैन कला परे भी पुणी आसूची किंतु कुआ भी होती 4 वर्ष बयस तले क्या दबा कथा नुह बोली तो सेटा ऑब्वियसली अभिभावक माने पेरेंट्स माने जानवे कि से माने गूगल देखिले भी गूगल देखिले आहरी प्रॉब्लम्स क्रिएट हुए एक्चुअली गूगल रू बहुत किसी गड़बड़ भी ट्रीटमेंट नौकरी निजे निजे नहीं आसुँच से भी करवा कथा नुह कि ओटीसी ड्रग हिसाब से सब जो चलती ओवर द काउंटर जाकि पेरेंट्स माने कह मो छुआर ठंडा हो कौन हो मेडिसिन नहीं जाऊँच ताहा भी करवा कथा नुह तो डाक्तर पाक आसी पचारि कि कहार किसी खराब इफेक्ट अच्छी कि नहीं यहाँ है बोल कि आम जानिले किंतु यहाँ एक्चुअली से जो क्लोरफेनामिन मेलेट कि फिनाइलेफ्रिन जी कंट्रीब्यूशन ना कंट्रीब्यूशन हो सहित आउ कि एडिटिव्स जोड़ा कि एक्चुअली किडनी फेलियर कराए इथिलीन ग्लाइकल हो डाइथिलीन ग्लाइकल हो तो तार प्रॉब्लम ओके डॉक्टर दे सबुठ बड़ कथा होची आमे सबु कथा को नहीं आलोचना करूचे किंतु बड़ कथा होची ऑलरेडी वर्तमान केंद्र सरकार एवं राज्य सरकार पक्षरु मार्गदर्शिका आसी सारी जे अंततः 5 वर्ष तलक को आमे कोनोसी शिशु को जदि ठंडा रहउची कफ सिरप देबा नाही किंतु जो माने ऑलरेडी ए कफ सिरप नै जाइछंती बा जेतु ठंडा जर लागि रहितला समान कफ सिरप भितरे रहिछंती सेमानक पई किछि सतर्क सूचना रहउची कि बा सेमाने वर्तमान समय कोन करबा उचित ऑलरेडी जो माने नै किसी विपद रही जो स्पेसिफिक ए मेडिसिन गुड़ाक नहीं जो अच्छी डाइथिलीन ग्लाइकल है तो से देखा दरकार पिलाटी धईसे हो कि ना परिस्रा कमीगला कि
माने किडनी फेलियर आड़ को जाऊँ कि नहीं तार मेन प्रोब्लेम हूँ एक्यूट किडनी इंजुरी माने किडनी खराब हबार तो सेमती जदि किसी होची ताहले संगे संगे जाइए कंसल्ट करिया दरकार किंबा जार जो मैंने दौरान से माने भी डाक्तर को जाइए कंसल्ट करार अच्छे जे ए मेडिसिन आम छुआ को देचे किसी असुविधा हो पारे कि बोलिकी। अच्छा ठीक अच्छे मु फेरुची आपण पाखक डॉक्टर विभिन्न दिग को नहीं आम आलोचना करवा एवं सबुठ बड़ कथा हूँ जे वर्तमान समय जदि जेहेतु बैन करा 5 वर्ष तलू शिशु को कफ सिरप दबा उचित नुहे जदि से ठंडा ज्वर होची ताले कौन करबा उचित से बाबद में डॉक्टर आपनकर मतामत जानबो किंतु बनानी मैडम आपण पाखक आसवा चाहिए आपण कहले जे वर्तमान समय गोटे माँ हिसाब से आपन को डर लगुच कारण ये मेडिसिन कारण पिला मानकर मृत्यु हो सारी किंतु आपण को लगुच कि जे 5 वर्षर शिशु को जदि आमे न देउची कौन भी कफ सिरप जदि ठंडा होची ज्वर होची घरोई उपचार बेस्ट हे मत तो से ही लगुच कि घरोई उपचार ही बेस्ट कहीं जिते आमर दादी नानी माने घरे किसी ना महू सबुदिन गोटे अभ्यास था चवनप्राश खाओ से अँला मिसुला महू थिला इवन गोलमरीच ये सबुरे ही मु कहि एज ए मदर मु मो पिला मानकु सही अनुसार ही बढ़ई मु केबे कफ सिरप देवा चेष्टा करनी जदि जिते पर्यंत डॉक्टर हाईली कंसर्न न करई कि ठीक अच्छे बहुत ही बहुत दिन हो गलानी आ से जिनसटा तार कंट्रोल रे रहुनी ताले जाइए मुझे कफ सिरप देती दैट भी जोटा कि अभिभावक बनानी मैडम एमती भी था जमी सार कहते जदि ठंडा ज्वर होची कहीं डॉक्टर पाक जावा मेडिसिन स्टोर सेटा सबुठ बड़ा माने खराब जिनस करूचंती कि विदाउट डॉक्टर कंसल्टेशन रे जाई कि फार्मेसी रु कौन सी भी से आजिकल फार्मासिस्ट माने भी से फार्मासी दुकान रे बसुना से छोट मोट सब पिला मानकु नहीं बसई दौरान और सेठू ही से कहले आज्ञा मत ठंडा होती मत ज्वर होती से मेडिसिन दे दिए से जहाँ भी कहु से दे दे आज्ञा डोज ताकू ही पचारिकी से खाई दौरान जोटा कि माने कम्प्लीटली मु कहि एटा कम्प्लीटली इलीगल ही सब गोटे डॉक्टर कंसल्टेशन रे ही अंडर गाइडेंस ऑफ डॉक्टर ही आम मेडिसिन खाइबा दरकार और से डोज गुड़ा ही प्रॉपर मात्रा से माने ही कहि परिबे कहीं से माने तारो से विद्या से माने पाठ पढ़ी जदि आम सेटा दुकानी को जाइए पचार से तो तार दुकानी जिनस से जहाँ रखी मेडिसिन से केमी तार बिक्री हम तार मोटिव है दैट तार मोटिव नहीं जे आपन को रोगटा केमती ठीक हम कि नहीं से डॉक्टर मोटिव कि से आपन को रोगटा केमती ठीक कर आ विदाउट डॉक्टर कंसल्टेशन यहाँ बहुत ही गलत जिनस कि आम केबे भी मेडिसिन शॉप रू नहीं कि डायरेक्ट खाइबा उचित नुहे। ओके डॉक्टर डे आपण जानिबा पई चाहबू वर्तमान समय जेहेतु कफ सिरप को बैन करा जाउची 5 वर्ष तळु को पिला मानकु दिया जीव नाही किंतु जदि पिला को लगातार भाव में ठंडा रहुची काश होउची ज्वर आसुची ताहले वर्तमान समय से अभिभावक माने कौन करबा उचित केउ केउ मेडिसिन तंक पिला को दबा उचित प्रेफर कौन करिवे आम एक्चुअली जाना दरकार कौन पाई होची ओके गोटे हूँ एवं पॉल्यूशन बढ़िया सहित आमर एलर्जिक डिजीजेस गुड़ाक बहुत बढ़ी चलती माने एलर्जिक राइनाइटिस आगर 30% पॉपुलेशन रे कहूँ एवं बढ़ी 40% पॉपुलेशन रे माने प्रत्येक 3टा कि 4टा 3 जन कि 2 जन छुआरे गोटे छुआकर एलर्जिक राइनाइटिस डेवलप करछि तो एथिरे कौन हुए कि ठंडा लगी रुहे तो ठंडा लगी रहा माने जदि वायरल इन्फेक्शन के है जमती आमर कमनेस्ट हूँ राइनो भाइरस हेका तो सेगुड़ा हेल्ले कौन 5 दिन 7 दिन में मैक्सिमम ठंडाटा है नाकरू पानी बाहरला तापरे पुणी आपे आपे भल हो किसी मेडिसिन दरकार पड़े ना तो जदि नाक बंद होपाई सालाइन ड्रप खाली लुण पानी जोड़ाक तो ताकू पकईदेले भी से नाक खोलीगला तो पिलाटी को आराम आसीज जदि नाकरू पानी आसूची भी किसी मेडिसिन दरकार ना आओ किछि किछि मेडिसिन्स अच्छी जोटा कि आम इंडियन ये पर्यंत होनी जमती हाइपरट्रोपियम गोटे कहो जोटा ठंडा हेले जदि ताको दौचे ताको जस्ट नेबुलेशन आकार रे ताहले भी हमर कंजेशन माने सिक्रेशन हेका कमी जीव तो सेटा हम इंडियन मार्केट रे एबे पर्यंत मिलुनी जोटा कि आम पाठरे खाली पढ़ी आसछु बाकी जिनस गुड़ा एंटीहिस्टामिनिक रो इवेन बेसी रोल नाही जदि वायरल इन्फेक्शंस हैला तो सेथिरे भी बेसी फायदा करेनी तो जदि एलर्जी थी एलर्जिक राइनाइटिस एका थी ताहले से किछिटा फायदा तापर सेमती आमर एलर्जिक राइनाइटिस आम कैटेगोराइज करूँ हाँ माइल्ड कि मॉडरेट माने सीवियर अच्छी कि जार किसी दिन होची कि बेसी दिन होची तो से आमर कैटेगोराइजेशन अनुसार पुणी ट्रीटमेंट करा जाए तो जमती वायरल इन्फेक्शंस मु कहली मोस्टली ठंडा होची
नाकरू पानी आसूची ज्वर आसूची हाँ देह हाथ घोड़ा बिंधा होची तो प्राय वायरल इन्फेक्शंस गुड़ाक इवेन आम से एंटीबायोटिक्स भी दौना खाली पेरेंट्स को बुझो सफिशिएंट पानी पीएबे सैलाइन ड्रॉप्स नाकरी पकेबे आ जदि अति बेसी दरकार पड़े माने बहुत ये होचंदी ताहले हमर एंटीहिस्टामिनिक जोड़ाक आम कहो फर्स्ट जनरेशन एंटीहिस्टामिनिक से किछटा एंटीकोलिनर्जिक इफेक्ट रोची जमती कहते हाइड्रोक्सीजिन विषय तो ताको दो किंतु स्टिल आमको जानिया पड़े जे सेटा अलगा मेडिसिन सहित जमती आम ऐड करबोनी जो क्यूटी प्रोलंगेशन हबार चांसेस बेसी बढ़ी जीवो जमती कि केते मेडिसिन अच्छी एजिथ्रोमाइसिन एका दे दउचंती ठंडा हेले तो एजिथ्रोमाइसिन सहित आम जदि हाइड्रोक्सीजिन मिसई देले दुईटार इफेक्ट अच्छी क्यूटी प्रोलंगेशन तो से आहरी खराब हबार चांसेस थाए तो ये सब गुड़ाक डाक्तर मैंने देखिकी जानिकी दियंती जे कोठी कोटा दबा दरकार बोलिकी को मेडिसिन समय ऐड करबानी डॉक्टर दे खाली गोटे कथा कहि दियंतु जे जेतबेले गोटे शिशु को ठंडा के ज्वर होची अंतत केते दिन परे मेडिसिन को हमें प्रिफर करबा उचित कारण अभिभावक माने टिके पैनिक हे जानती जार गोटे छुआ कि दीटा छुआ हठात ठंडा होची ज्वर होची काहे के लगातार ठंडा होची कास होची से संगे संगे चाहती मेडिसिन दे कि छुआ को क्योर कर दबा पई तो जदी कोनोसी शिशु को जो 5 वर्ष शिशु पर्यंत केते दिन अंतत ज्वर ठंडा हेबा परे आमे प्रॉपर मेडिसिन दबा उचित बोली आपण अनुभव करछंती एक्चुअली ठंडा ज्वर रे सत कह गले किसी मेडिसिन दरकार नहीं जदि ज्वर आसूची प्लेन पैरासिटामल इवन जो पैरासिटामल सहित मेफेनामिक एसिड का मिसिक आसूची से कॉम्बिनेशन टा भी भूल तो मेफेनामिक एसिड गोटे जिनस माने एनएसआईडी को नॉन स्टेरॉइड एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स तो सेगुड़ाक भी आमर ब्रोंकोस्पाजम कराए तो जहाँ को काश हो तार काश बढ़ेदेव हाँ कंजेशन आहरी बढ़ेदेव तो जदि ज्वर होची खाली पैरासिटामल देले आमर ज्वरटा टिके कमिला मेटाबॉलिक एक्टिविटीटा टिके कमी जाए जो आम दौचे कि देह हाथ घोड़ा बिंधा होची मुंड बिंधा होची सिंपल पैरासिटामल सफिशिएंट आउ भी आम जब 10 to 15 मिलीग्राम पर केजी पर डोज रे दो तो 4 घंटे भी आम रिपीट कर 4-6 घंटे तो से जिनस गुड़ाक मैंने जस्ट एटा सिम्पटोमेटिक मैनेजमेंट किसी बैक्टेरियल इन्फेक्शन होती पूरा फेरिंगोटन्सिलाइटिस पूरा कोटेड अच्छी कि निमोनिया है कि कान पाची कि पूज बाहर से सब क्षेत्र में एंटीबायोटिक्स दो तो भाइराल जमती कहली ठंडा ज्वर 5-7 दिन पर्यंत लगिपे तो जस्ट खाली सिम्पटोमेटिक मैनेजमेंट पैरासिटामल दो आ जो लगे जे सिक हो कि गोटे निमोनिया डेभलप कर बहुत फास्ट ब्रीदिंग है खासी चलुची कि से सब रे हमको इन्वेस्टिगेट करिया पड़े तो 2 दिन पर्यंत 2-3 दिन पर्यंत आम को किसी दरकार नहीं खाली ठंडा पे मेडिसिन दो मेडिसिन माने सैलाइन ड्रॉप्स आउ बाकी पैरासिटामल एतिक देकी पेरेंट्स को बुझे दो आउ हाइड्रेशन मेंटेन करेंगे जदि किसी प्रोब्लेम्स होची कंटिन्यू करछि पुणी थरे 2-3 दिन पर पुणी देखा करेंगे जदि पेशेंट सिक होची कि किछि होची जदि फास्ट ब्रीथिंग है कि सेमती एवं भी चली एक्चुअली सीजन बहुत पिला आसुचंदी ब्रोंकोलाइटिस होइकी आउ इवेन आमर भी ये बाहर माने मेटानिमो भाइरस भी एवं केते जदि करिपारंते पैनल गुड़ाक माने रेस्पिरेटरी पैथोजेन पैनल हेका जेहेतु कॉस्टली पड़ुची आम परीक्षा भी करें पारने आउ कले आम जानते जे कौन कौन भाइरस एक्चुअली एवं प्रिवेलेंट अच्छा तो ये जो भाइरस गुड़ाक एगुड़ाक आपे भल भी हो जाए आरएस भी गोटे ब्रोंकोलाइटिस बहुत कराऊँगी रेस्पिरेटरी सिंसिशियल भाइरस आ से भी किसी ना जस्ट सपोर्टिव केयर एक्चुअली ऑक्सीजन दौचु हाइड्रेशन मेंटेन करो अति बेसी जब ब्रोंकोस्पाजम होची ताहले आम ब्रोंकोडाइलेटर दौचे कि सेमती तो एगुड़ा आपे भल हो जाए जिनस गुड़ाक एमती वायरल इन्फेक्शन गुड़ाक बिल्कुल आपन खूब सुंदर भाव में बुझे देले जे वर्तमान समय जदि कौन शिशु को लगातार ठंडा ज्वर होची अंतत 2-3 दिन पर जेहेतु गोटे ये आंटीवायरल भाइरस बोली कह जाउची अंतत आपन को टिके अपेक्षा करबा पई पड़िबा एवं जेमति सार कले सालाइन ड्रॉप पके देले भी पिला मानकर किछि असुविधा हेबो नै सर लास्ट रिएक्शन आपन तो या भी जानिबा पई चेबु अधिक दिन ठंडा हेबा परे पिलांक क्षेत्र रे कफ रहिबार चांसेस अधिक थाए से भली समय रे सिरप देवा उचित ना नेबुलाइजेशन बेस्ट बोली कि आपण कहबे एक्चुअली एज उपर डिपेंड कर 6 मास उपर होने समस्त को ये कराऊ स्पेशल मास्क सहित मल्टीडोज इनहेलर गुड़ाक एमडीआई गुड़ाक तो ताको यूज करार अच्छे तो पूरा गाइडलाइंस अच्छी एक्चुअली आम जिना गाइडलाइंस का जदि खास होची माने
भाइराल इंड्यूस हुईज कहू ताको किंबा अंडर 5 हुईज तो ठंडा किछि दिन हेले भी हबो नहले किछिटा भाइरस जमती राइनो भाइरस हो किंबा आरएस भी हो तो एमाने कफ करेवार ब्रोंकोस्पाज्म करेवार चांसेस बहुत थाए ओके तो ये दुटा मेन ऑर्गेनिजम्स जोड़ा करांती कफ ठीक तो छाती जाम हम खासी चलिए शोई पारे तो से आकार नेबुलाइजेशन दरकार किंतु जदि छुआटी बहुत सिवियर टाणी हो जोर रे ताहले तांको ऑक्सीजन ड्रिवन नेबुलेशन करिया दरकार बिल्कुल खाली घरे भी पेशेंटर नेबुलेशन जरूरत कौन रही ताकू आखि आगे रखी ही हमको प्रेस्क्राइब करबा दरकार बोली आपण कहउचंती मु फेरुची आपण पाखो बनाने मैडम आपनकर लास्ट रिएक्शन जानिबा पई चाहबो अनेक अभिभावक रुहंती जो माने टिके पैनिक हे जानती छुआ को नॉर्मली ठंडा हो को कास हो से चाहती सांगे सांगे केमिति भलो हो जबो किंतु डॉक्टर वर्तमान समय एतिकी तो कहउचंती ठंडा ज्वर नॉर्मल 3 ରୁ 4 दिन पर्यंत अंतत अपेक्षा करने पड़ो आपन को लगुच एटा गोटे ठीक डिसीजन वर्तमान समय से अभिभावक मान को कौन कहवाई चाहिए आपन जन अभिभावक हिसाब से मते लगुच डॉक्टर एनी प्रॉब्लम जहाँ भी आमर क्रिएट होउची कि आगो को हबो सब वाले डॉक्टर परामर्श करबा ही दरकार अंडर तांकर गाइडेंस बिना गाइडेंस रे कोनोसी मेडिसिन दुकान को जाके मेडिसिन किणी की खाइबा उचित नुहे आउ कोनोसी जिनस रे पैनिक हवाटा इज नॉट ए सॉल्यूशन सब वाले डॉक्टर परामर्श नवाटा ही बिल्कुल एवं जेतबेले कफ सिरप कारणरू पाखापाखि 11 शिशुंकर जीवन जाइछि अंततः से अभिभावक माने सतर्क रहिबा उचित एवं खास करी जदि ठंडा काश ज्वर होछि डॉक्टर परामर्श नियंतु बिना डॉक्टर परामर्श रे कोनोसी भी कफ सिरप दियंतु नाही कारण केंद्र सरकार राज्य सरकार एक कथा कहि सारिछंती 5 वर्ष तळको कोनोसी छुआ को कफ सिरप वर्तमान समय दियंतु नाही आपण दुई जन को बहुत बहुत धन्यवाद आपण आसिले दीर्घ समय धरि प्रसंग रे हम सहित आलोचना कले समय सरिछि आजिर मुद्दा को एठ रखुछु नमस्कार।